Assalamu alaikum guys, hope you guys are doing well and welcome back to my channel. And in today's video I'm going to unbox my very brand new laptop, Lenovo V15 ADA. And the special thing about this laptop is that I got this laptop totally free. I didn't pay even a single penny to get this laptop, and that's why I'm very happy. So let's just have a look at the box. That's how it looks like. Maybe you can see, and at this side is the specs of this laptop which I mentioned. At this side और नीचे की तरफ बस Lenovo की बैजिंग टेप है और ऊपर वाली तरफ भी कुछ स्टिकर्स हैं. And that's pretty much with the box. बॉक्स काफ़ी बड़ा है. Let's see what's inside. Now let's find out what's inside. Open. जैसे हम इसे ओपन करते हैं, सबसे पहले जो है वो हमारा लैपटॉप आता है. लैपटॉप को निकालना बाहर. पहले हम देख लेते हैं कि बॉक्स के अंदर और क्या है. लैपटॉप को साइड पे रखते हैं. जितना बड़ा बॉक्स हो उतना कुछ है नहीं. फिर बॉक्स के अंदर और बस बॉक्स है और उसके अंदर लैपटॉप था. लैपटॉप का चार्जर साइड पे रखते हैं. चार्जर पे नज़र डालते हैं. लेनोवो की बैजिंग है और जैसे यूजुअल चार्जर होते हैं वैसा ही चार्जर है, नॉर्मल. Now about the special thing, laptop. मजे की बात है, नए लैपटॉप को नई चीज़ की अनबॉक्सिंग करने का मज़ा ही अपना है. ये कुछ वही यूजुअल सेफ्टी गार्ड्स हैं जो कि हमें कोई भी चीज़ ब्रांड न्यू खरीदे तो उसके साथ नॉर्मल देखने को मिलते ही हैं. और कुछ कोई ख़ास इंफॉर्मेशन है नहीं इनके अंदर. बस लैपटॉप को सेट करने का उसके बारे में इंफो है कि उसके साइड पे जितने जैक्स हैं वो किस लिए हैं एंड थिंग लाइक दैट. उनको हम साइड में रखें. बाय द वे, जब तक हम इनको अनबॉक्स करते हैं आपको बताता चलूँ कि ये Lenovo मॉडल है Lenovo V15 ADA और ये आयरन ग्रे कलर में है. एंड इट कम्स विद 8 gigs ऑफ रैम एंड 250 स्टोरेज 250 gigs ऑफ स्टोरेज. और जब हम इसको ओपन करते हैं तो उसके अंदर ये पेपर्स हैं. आई थिंक ये इसकी जो स्क्रीन है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए है और इसके पैड को भी. और ये लैपटॉप जो है ये बेसिकली 256 गिग से लेके जो है इससे अप टू भी जाता है 1000 गिग्स तक भी जाता है. और इसकी जो रैम है वो भी इंक्रीज़ होती है मॉडल्स के हिसाब से. 8 GB से लेके ये 16 GB तक है. और पीछे इसका वही मॉडल नंबर है. और ये विंडोज़ का स्टिकर है इसके अंदर. बाद इसके अंदर विंडोज़ 10 प्री इंस्टॉल्ड है. होम विंडोज़ 10 होम. दैट्स इट. और फ्रंट पे भी फ्रंट से इसकी लुक ऐसी है. इसका जो सरफेस है वो काफ़ी ग्लासी सी है और मज़े की है. एंड मुझे ये चीज़ बहुत अच्छी लगी है. इसका ये जो स्टिकर है ना, ये जो बैज है, दिस सो सिक, इट्स लुक नाइस. जब इसको आप कैरी करते हैं या पैक करते हैं, जब हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे एथलॉन गोल्ड AMD रेडॉन. इसके अंदर AMD ग्राफिक्स है और AMD कार्ड है. और इसकी जो स्क्रीन है वो 15.6 इंच FHD स्क्रीन है. और नाउ लेट्स टर्न इट ऑन. आई थिंक इसकी जो है ना पावर बिल्कुल आउट हुई है. मुझे पहले चार्जर लगाना पड़ेगा, ये फिर ऑन होगा. सो आपको 2 मिनट वेट करना पड़ेगा अभी.
Now let's turn it on and have a look what's it had to present us. बेसिकली ये लैपटॉप मुझे मेरी मर्ज़ी से तो नहीं मिला, ये जस्ट मैंने अप्लाई किया था किसी जगह पे और मुझे ये मिल गया। लेकिन फिर भी हम हैप्पी कि मुझे ये मिला, क्योंकि पहले ये मेरे काफ़ी दोस्त यूज़ कर चुके हैं और उन्होंने मुझे ही बताया कि ये काफ़ी अच्छा रहा है। और इससे पहले मेरे पास एसर का लैपटॉप है, लेकिन वो मुझे काफ़ी जो है ना कह लें कि सही नहीं चल रहा। मेरी काफ़ी चीज़ें जो कि उसके अंदर नहीं वर्क करती, बिकॉज वो थोड़ा स्लो वर्किंग है। सो अब मेरे पास न्यू आ गया, सो मेरी काफ़ी चीज़ें जो है वो आसान हो जाएंगी। और अभी मैं इसको सेटअप कर रहा हूँ, बेसिकली वही कंट्री और लैंग्वेज एंड थिंग्स लाइक दैट। अभी बस इसका सेटअप कंप्लीट होने वाला है और इसको कंप्लीट करके इसको मैं यूज़ करूँगा। एंड हो सका तो आई विल पोस्ट अ रिव्यू ऑफ दिस लैपटॉप। So that's pretty much with the video. I hope you guys liked it. If you liked it, please share it with your friends, and thank you so much for being with me. See you soon. Allah Hafiz.